हाय गाइस, सो आज की वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं बोया BY-M1 माइक के ऊपर। ये हमने अमेजन से मंगाया है। किस तरह के फीचर्स हैं इसमें, किस तरह की आवाज़ है, पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, बहुत ही ज़्यादा नॉलेजेबल वीडियो आपके लिए होने वाली है। वीडियो यदि पसंद आती है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या क्या फीचर्स है और कितने रुपए का मुझे जो है वो पड़ा है। तो भाई कुछ इस तरह की पैकिंग है, इसको हम सिंपली सा जल्दी से ओपन कर लेते हैं। पैकिंग जो है वो काफ़ी ज़्यादा मस्त है, यहाँ पे आप देख सकते हो। और ये रहा जो है वो हमारा माइक। भाई कमाल का जो है वो यहाँ पे इसका जो ये आप देख सकते हैं बॉक्स काफ़ी ज़्यादा अलग यहाँ पे दिख रहा है। इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं तो इस तरह से कुछ पीछे भी हमें इंफॉर्मेशन दी गई है, इसकी बैटरी वगैरह जो भी इसमें है। तो भाई काफ़ी ज़्यादा मस्त जो है वो यहाँ से ऊपर से दिख रहा है। अभी हम इसको सिंपली से जो है वो ओपन कर लेते हैं। तो भाई यहाँ पे ओपन के करते साथ ही हमें यहाँ पे देख सकते हैं आप इसको जो है वो यहाँ पे एक हमें और छोटा पैकेट मिल जाता है। तो इसको हम सिंपली से जो है वो बाहर निकाल लेंगे। इसके ऊपर आप देख सकते हैं बोया यहाँ पे लिखा हुआ है। बोया आप देख सकते हैं यहाँ पे, इसके ऊपर भी बोया लिखा हुआ है। काफ़ी ज़्यादा मस्त जो है वो ये भी यहाँ पे हमें थैली टाइप की एक जो मिल जाती है, काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। और इसके अंदर कुछ है हमें इंस्ट्रक्शन के लिए कुछ इस तरह का पेपर बक्स भी यहाँ पे मिल जाता है। और इसके अलावा यहाँ पे एक और कार्ड भी दिया गया है, ये जो वारंटी कार्ड है, तो ये हमें यहाँ से मिल जाता है। तो इसको अभी हम जो है वो यहाँ पे साइड में रखते हैं। अब बात करते हैं मेन चीज़ की। तो इसको यदि हम निकालें तो इस तरीके से देख सकते हैं आप, यहाँ पे हमें जो है वो माइक मिल जाता है। भाई काफ़ी ज़्यादा लंबी केबल यहाँ पे मिल जाती है। यहाँ पे हमें 20 फीट तक की केबल मिल जाती है। 20 फीट तक हम जो है वो यहाँ से इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पे केबल मिल जाती है। इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह से एक हमें एक जैक मिल जाती है जो हम कैमरे में यूज कर सकते हैं। और इसके अलावा पे एक ये बड्स मिल जाता है। और यहाँ पे एक जो वो एक कॉलर में लगाने के लिए हुक मिल जाता है हमें। तो इसको भी हम यहाँ से ओपन कर लेते हैं। और भाई इसके अंदर एक सेल भी रखा हुआ है, अंदर आप देख पा रहे होंगे इस तरीके से एक सेल भी मिल जाता है हमें। तो इससे ये सेल जो है वो अभी हम इसके अंदर यहाँ पे डालेंगे। तो ये जो एक सेल मिल जाता है, इस तरह का एक सेल यहाँ पे इसमें डलता है। तो भाई इसकी अभी हमें ज़रूरत नहीं है क्योंकि कैमरा हमारे पास है ही नहीं। तो अभी फ़िलहाल हम इससे काम चलाएंगे, जो कि ये जैक आराम से हमारे इसके अंदर जो है वो आ जाती है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। तो फिलहाल इसको साइड में रखते हैं और अब देखते हैं और क्या है इसके अंदर। तो भाई और कुछ नहीं, इसके अंदर इस तरह का देखिए कुछ मटेरियल मिल जाता है। इसके अंदर क्या है भाई, खोल के देखना पड़ेगा, कुछ साफ आप करने के लिए दिया रहता है। तो इस तरीके का मिल जाता है और कुछ भी नहीं है, खाली थैली है। बहुत बढ़िया थैली है भाई, इसको अपन जो है वो इस तरीके से बंद करके रख सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा कमाल की यहाँ पे दिखती है। तो इसको भी हम साइड में रखते हैं। अब बात करते हैं मेन हमारा जो माइक है। भाई बहुत ही ज़्यादा कमाल की चीज़ यहाँ पे है माइक। तो ये देखिए ये है मेन माइक। ये जो आप देख रहे हैं ये है मेन माइक। और इसके अलावा भाई यहाँ पे इसको भी हम जो है वो इस तरीके से हुक कर सकते हैं, कहीं भी इसको लगा सकते हैं। और भाई इसके ऊपर भी जो है वो कमाल का आप देख सकते हैं बोया किस तरीके से जो है यहाँ पे लिखा हुआ है, कमाल की जो है वो यहाँ पे दिख रहा है। और यहाँ पे हमें एक जो स्विच मिल जाता है, तो यहाँ से हम इसको कैमरा में रख सकते हैं या फिर स्मार्टफोन है तो स्मार्टफोन में रख सकते हैं या फिर ऑफ भी रख सकते हैं। बीच में कर देंगे तो यहाँ से एक ऑफ हो जाता है। तो भाई साहब कुछ इस तरह से जो है यहाँ पे पुट कर लेंगे और यहाँ पे जो है वो हमारा कैप वापस से लगा देंगे। तो यहाँ पे कैप लगा दिया है और अब हम इसको जो वो पूरी तरह से रेडी है। और इसके अलावा यहाँ पे जो बड्स दिया था उसको भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये जो कुछ इस तरीके का यहाँ पे बड्स दिया था, तो इसको भी हम इस तरह से माइक के ऊपर यूज कर सकते हैं। तो अब जो है वो हमारा माइक रेडी है यूज करने के लिए। तो फटाफट से इसको लगा के देखते हैं और फिर देखते हैं कि क्या इसकी क्वालिटी है। तो गाइस अभी जो आप आवाज़ सुन रहे हो वो है हमारे नॉर्मल माइक की आवाज़, यानी कि हमारे स्मार्टफोन की माइक की आवाज़। और अब मैं अपने बोया BY-M1 माइक को इसमें ऐड कर लेता हूँ। और गाइस अभी जो आप आवाज़ सुन रहे हो वो है हमारे बोया BY-M1 माइक की आवाज़। जी गाइस,
तो आप अंतर देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा अंतर है, किस तरह की इसमें आवाज़ आ रही है। अभी नॉइस मेरे बैक में बहुत ज़्यादा हो रहा है, लेकिन इसमें आपको अभी सुनाई मेरे हिसाब से नहीं दे रहा होगा। मुझे अभी कुछ भी नहीं पता किस तरह की आवाज़ आ रही है, आप कमेंट करके बताइए किस तरह की इसमें आवाज़ आ रही है। तो ये थी आज की वीडियो। आशा करता हूँ आपको आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, और यदि आप बोया बाय Beaver माइक को ख़रीदना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। मुझे ये माइक पड़ा था 680 रुपये का, तो आप भी इसको परचेस कर सकते हैं। हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।